अस्सलाम वालेकुम गाइस। ये मैं तो ये शरीर को डालने के लिए मंडी के आवाज छोटे छोटे पीसेस करके आपके सामने अंडे लेके हुए हैं, कईयों के बच्चे निकले हैं, जिनके बच्चे निकले हैं उनके लिए सब्जी बहुत देते हैं। सबको खिलाएंगे माशाल्लाह, उनके खड़े रहेंगे, फिट रहेंगे, एक्टिव रहेंगे। बड़े मिट्टू को पता लग गया वहाँ पर भाई मैं चलिए चीख रहा हूँ, चीखे मार रहा है बार बार। छोटे छोटे देता हूँ ताकि बड़ी शरीर खराब न करे। 3 पीस बना देता हूँ। कपड़ा मैंने नीचे इसलिए रखा है मास्क लेना करते शरीर आपको लेकर आया हूँ बिल्कुल नरम कर दिया। ये हाथ से दबाओ, बिल्कुल आराम से और जल्दी से अभी पानी भी डालूंगा। आपको डाल दिया था सब्जियों में, पानी आपको बढ़ा देता हूँ और फिर मैं लगाऊंगा। एक बार रात का पानी पड़ा हुआ ठंडा हो जाता है, सुस्त हो जाते हैं। और बड़ी नरम छली जो आराम से खाई जाए। सामने से डालने जा रहा हूँ उनको, अभी देखिए आप सबको डालूंगा। जाके सबको डालते हुए नजर आए। अच्छा, ये अब मैं दोस्तों पहले डालूँगा मिट्टू को और मिट्टू के पैर को, दोनों को एक एक दूंगा। ठीक है जी। ये इधर की साइड पे मिटनी है फीमेल और ये मेल है, इन दोनों को एक एक दूंगा। उसके बाद इधर दूसरी साइड पर अभी जाना है मैंने, यहाँ भी इसने फेंक दी के नीचे, ये इसको उठा के दी और ये दूसरी साइड पे एक एक सबको दे रहा हूँ। वो भी जिन जिन इसने अंडे बच्चे किए मैं, तो वैसे मैं एक हफ्ते में सबको 2-2 दफ़ा कॉकटों को भी दे दिए। जी, ये नीचे एक जोड़ा बजरी का है, इसको थोड़ा सा सेट कर लो। इधर से यही है,
दूर से बन रही है वीडियो, इतनी करीब से नहीं, मैंने कहा ज़रा करीब हो जाए तो कैमरा सही कर लो। सही है इधर वैसे। चले आए जी, ये एक एग्जीबिशन का जोड़ा है, इसको भी एक इधर किंग है नीचे इसके, साथ में भी एग्जीबिशन का ही है। उसको एक एक सबको डालूंगा जी। ये भी एग्जीबिशन का, इसमें भी बच्चे लेके हमें एक एक सबको, ठीक है ना। ये मैं हफ्ते में 2 दफ़ा देता हूँ सबको, छोटे बड़े सबको। बाकी बड़े पैरट्स को तो रोज़ ही देता हूँ, छोटे पैरट्स को उनको रोज़ देता हूँ जिनके बच्चे निकले आए हुए हैं। एग्जीबिशन के 2 पेयर ने बच्चे निकाले हुए हैं। किंग रेड है इस फैलों की, मादी भी बैठी हुई अंडों पे, और नीचे क्रेस्टेड ने भी एक निकाला हुआ है। ऊपर को भी अंडों पर आ गई है, उसके भी अंडे निकले हैं, ये मैंने चेक नहीं किया। तो इधर आ जाता हूँ दूसरी साइड पे। इधर बड़े पेयर भी हैं, छोटे भी हैं, सबको एक एक। ये कॉकटेल के पट्टे हैं कोई 3, एक मर गया, इनको भी 2 नीचे बजरी पड़े, उनको भी इधर इनको डाल दो। कॉकटेल ने भी बच्चे निकाले हुए दोनों तरफ, उनको भी एक एक। सबको एक एक जो है ना। ये नीचे समीगान का एक पेयर है, तकरीबन 1.5 साल हो गया, इसने अभी तक अंडे नहीं दिए, कंफर्म पेयर है। ये ऊपर एक पेयर है प्लामेट का, उसको भी डाल दिया। सबको एक एक, लेकिन ये नीचे बजरी ने इन्होंने भी बच्चे निकाले हुए, इनको भी एक डाल दिया। सबको एक एक जी। दोस्तों ये बजरी के लिए मैंने काटी है, तो ये बजरी मैंने ऊपर गैलरी में रखे हुए हैं। ये तो सारे खा रहे हैं ना, ये देखें बजरी भी खा रहा है, एक पेयर है इसमें बच्चे दिए हुए। ये इसके साथ मिट्टू भी खा रहा है, मिटनी भी खा रही है। ये एक फैलो का कॉकटेल, ये इधर भी कॉकटेल बच्चे दिए हुए दोनों तरफ, रिंग नेक, ऊपर प्लामेट है, इधर टीसीपी का एक पेयर है। और ये मैं ऊपर चढ़ता हूँ, गैलरी है ऊपर, गैलरी में रखे हुए इसमें। ये ऊपर है जी गैलरी, इसमें टोटल बजरी जो भी बच्चे वगैरह देते हैं उनको ऊपर छोड़ देता हूँ गैलरी में। यहाँ पे 26 मटकियाँ लगाई हुई हैं। ये भी तकरीबन मैंने इनको हफ्ता हुआ इसमें छोड़ा गैलरी में। एक बड़ी बोतल रख देता हूँ, चलिए रख देता हूँ कुंडी में। ये कुंडी सफाया किया हुआ, रोजाना की ये कुंडी खा रहे हैं। चलिए हफ्ता में 2 दफ़ा डाल देता हूँ। पिछले साल मेरी पूरी ये गैलरी तबाह हो गई थी, तकरीबन कोई 70 से 72 पीस मेरे मर गए थे। फैसलाबाद जाना पड़ा था, 8-10 दिन लग गए। खुला दाना पानी डाल के गया था, 2 बल्ब लगे हुए थे, 100 वाट के दोनों फ्यूज हो गए, तो अंधेरे की वजह से सारे मर गए। माशाल्लाह ये दोबारा फिर जो ब्लेड बच्चे हुए हैं अडल्ट हो गई हैं, उनको गैलरी में छोड़ा हफ्ता हुआ है। तो देखो इंशाल्लाह 2-4 महीनों में क्या सूरत हाल निकलती है इनकी।
जी दोस्तों, ये कुछ जख्म हुआ हुआ है, इसको लड़ा है किसी से, इसको दवाई लगाऊंगा अभी। इस दफ़ा अभी धूप लगा दी है मैंने। ये सब गैलरी मैंने खुद तैयार की हुई है। तो नीचे आ जाता हूँ। ये अल्बिनो का भी एक पेयर है, इसने भी अंडे दिए हुए हैं। नीचे 2 पेयर हैं, एक लटीनो का, एक अल्बिनो के साथ चेरी लेपर्ड लगाया हुआ है। इसको देखें, ये अकेला है तो ये मस्तियाँ करते रहते हैं। तो दोस्तों, वीडियो अच्छी लगे तो सब्सक्राइब करना, लाइक करना ज़रूर, और बेल आइकॉन को भी दबा देना, ऑल पे कर देना। तो इसके साथ ही इजाज़त चाहता हूँ। जिस दोस्त को पसंद है सब्सक्राइब लाजमी करें, लाइक करें, कमेंट्स दें, दोस्तों में शेयर करना। तकरीबन छोटी ईद का मैंने चैनल स्टार्ट किया हुआ, तो अभी तक 78 सब्सक्राइब मिले मुझे। आपसे रिक्वेस्ट है दोस्तों, जो भी देखे प्लीज़ मुझे सब्सक्राइब करें। ये बिल्ली सामने की साइड पर आ जाती है, इसको पंजे वगैरह डाल देते हैं 100 रुपये के मंगवा के रोज़ाना ही। अल्लाह हाफिज़ जी। ये दोस्तों, पानी भी मैं लगा रहा हूँ फोटो को। इनको लगा दिया, इनको लगा रहा हूँ। ये लगा दी, इसको भी लग गई है, इसको भी लग गई है, ये भी लग गई है, इसको लगनी है अभी, तो लगा दो। ये हमें भी आ गया। ये जी जिनको चर्बी चढ़ी हुई है, ये ड्रॉप्स हैं, इनको डालता हूँ। इसके 16 कतरे, 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 इन तीनों में 16 कतरे। ये है अपना गोल्डन ड्रॉप्स का, जिनको चर्बी चढ़ी है ये मैंने डालते हैं। तो ठीक है गाइस, अल्लाह हाफिज़। आज के लिए इतने था। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीक नहीं बल्कि रोज़ाना की अपना डाला करूँगा बनाकर। ओके जी, अल्लाह हाफिज़।